गुड मॉर्निंग गाइस। अभी 5 बज रहा है और मैं उठ चुका हूँ फिलहाल। अभी चाय वाय पियेंगे, फिर आपको दिखाते हैं खेतों का नज़ारा कुछ कैसा है। तो आप देख सकते हो एकदम अंधेरा अंधेरा टाइप का है थोड़ा सा। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. तो मैं अभी फिलहाल खेतों में आ चुका हूँ और खेतों में बरसात बहुत तेज़ हुआ है रात को। और मैं अभी फ़िलहाल देख रहा हूँ कि यहाँ पे मछली मार रहा है। अभी आपको दिखाऊंगा थोड़ी देर बाद। फ़िलहाल मैं जा रहा हूँ और आप देख सकते हो पूरा पानी पानी हो चुका है, एकदम साफ साफ दिखाई दे रहा है आपको, क्योंकि रात को बरसात बहुत तेज़ हुआ है। बहुत मज़ा आया सोने में और नींद भी मेरा पूरा हो चुका है। पानी भी देख सकते हो, पानी इतना तेज है कि क्या बताएं। अभी सुबह के 5:30 बज रहे हैं और आप देख सकते हो कि हमारे यहाँ पे सब लोग उठ चुके हैं। एकदम हरियाली हरियाली और ताज़ा ताज़ा हवा खाने के लिए हम लोग आ चुके हैं, एकदम मस्त। और यहाँ पे पता नहीं क्या क्या बोलते हैं, जोक बोलते हैं, जोक भी है। इससे मेरे को थोड़ा सा डर लगता है। आपको पता नहीं है जोक के बारे में, पता होगा। यहाँ पे जोक बहुत ज़्यादा है हमारे गांव में, इसलिए मैं तो इधर बहुत कम आता हूँ। जब बारिश होता है तो इतना बड़ा बड़ा जोक रहता है। और मछली कैसे मारता है मैं आपको दिखाऊंगा थोड़ी देर बाद, ठीक है? आप देखते रहिए। फिलहाल पानी फुल है, एकदम डूब चुका है। जो है यहाँ पे पूरा डूब चुका है। हमारा खेत भी डूब गया। अब पता नहीं क्या होगा, फिर आपको दिखाता हूँ पानी कितना ज़्यादा हुआ है। तब तक देखती है। देखा तो आपने मछली कैसे मार रहा है सुबह सुबह। हमारे यहाँ तो ऐसे मारता है, आपके यहाँ पता नहीं कैसे मारते हैं। ऐसे और लगाते ना हुप हुप डाल के, और ऐसे मारता है। ज़्यादा बहुत आता है, कम से कम खाने लायक आ जाता है, ऐसा बात नहीं है। और मेरे पीछे आप देख सकते हो पूरा पानी पानी हो चुका है।
अब पता नहीं खेतों का क्या होगा, एकदम पूरा डूब चुका है। अभी चलते फिलहाल घर, वहाँ जाके चाय वाय पी के फिर छोड़ते हैं वीडियो।